So the next topic is reflection of sound. तो यहाँ पे एक experiment दिखाया है where there is a box and inside the box they have placed some object which makes sounds. For example, a watch. ठीक है? Not a digital one, analogous one. Okay? So this watch, the ticking of the seconds hand of the watch will make some very slight sound. You have to keep your ear towards the lid of the box which is half closed and adjust the angle of the lid. At certain angle you would be able to hear the sound of the watch very clearly. ये पूरे एक्सपेरिमेंट का एक ही मीनिंग है, दैट इज साउंड just like light gets reflected. There is a reflection possible in the case of sound as well. Okay, so we are going to study reflection of sound in various aspects. First aspect is absorption. So sound, whenever it strikes a surface, it partly gets absorbed and partly gets reflected. The part of the sound which gets absorbed is much more when it strikes surfaces which are soft. जैसे कि have you seen theater halls? तो theater halls में you would have noticed that the doors, the floor, the walls of the cinema hall, they are all cushioned. There are huge curtains hanging on the walls. Why is that? Why the floor is completely carpeted? Because they are all good sound absorbing materials. Even the seats are cushioned. So these soft surfaces, they absorb sound. यहाँ पे बोला है curtains, gunny bag, straw मतलब जो घास होता है ना, that सूखा हुआ घास. Carpets, they absorb sound. So that's why in cinema halls, because the sound is very loud and it should not go out, these sound absorbing materials are kept. So they absorb that excessive sound and it cannot go out. If these sound absorbing materials are not placed, then the sound will not get absorbed, it will get reflected. Now as you can see, this is a big room and the sound which you can hear, it is multiple times reflected from all the hard surfaces around you, and then you can hear it. So there is a slight reverberation in the sound. Reverberation is multiple reflections. You might have heard about echo. Echo is reflection of sound after it strikes the hard surface and comes back to you after a few seconds. Here the sound is striking walls, the furniture, the ceiling, and coming to you multiple times, but it is not exactly echo. It is repetition of sound. One sound is heard with a depth. जैसे, you know how you hear the sound in bathrooms? There is a depth because there are multiple reflection. So that gives sound a certain depth that is not heard in normal rooms where there are curtains and sofa and other soft materials which absorb sound. तो जहाँ पे sound absorbing material होगा वहाँ पे repetition of sound नहीं होता है. Repetition of sound कहाँ पे होता है? जहाँ पे hard surfaces होती है, जो बड़ा रूम होता है वहाँ पे repetition होता है. जैसे तुम्हारे स्कूल का ऑडिटोरियम या फिर क्या बोलते हैं उसको, देर इज अ असेंबली हॉल, वहां पे ऐसा रिपीटेशन होता है साउंड का, कारपेटेड है तो अच्छा इट्स ओपन. ओके, इफ इट्स ओपन देन इट विल नॉट हैपन. इट शुड बी क्लोज्ड. इट शुड बी अ क्लोज्ड बिग रूम. ठीक है. So cinema halls, auditoriums, sound recording studios, they are made soundproof by coating the surface of its walls and sealing with sound absorbing material. The phenomena due to which sound energy on striking some hard surface bounces off in some other direction is called reflection of sound. So ये reflection को रोकने के लिए ही हम लोग
एब्जॉर्बिंग साउंड एब्जॉर्बिंग मटेरियल या साउंड इंसुलेशन का यूज करते हैं. Also, the sound should not go out of the room because it's very loud, and to absorb the sound. So, uh, you should remember that reflection of sound takes place only from hard and polished surfaces. The angle of incidence is always equal to the angle of reflection, just like light, and sound energy is absorbed by soft and loose surfaces such as cotton, wool, jute, etc. So these are all sound absorbing surfaces. ठीक है, तो तुम्हारे curtains, cushioned door, foam, these all will absorb sound. But hard surfaces like this and polished surfaces like glass, they will reflect sound. ठीक है, so there is a special kind of reflection which we have to study, which is echo. So when you stand in front of a tall building or a high building or a cliff of a mountain at a distance more than 20 meter, and if you shout loudly, you will notice that you can hear your own sound after a certain time. So this is repetition of sound. Repetition of sound which is reflected from a high building or any such object is called an echo. बट एको के लिए एक कंडीशन है, एक नहीं बहुत सारी कंडीशन है. वैसे एको की कुछ कंडीशन है. एको कब सुनाई देता है? एक तो देर इज अ हाई राइज बिल्डिंग और हिल. तुम्हारे सामने कोई बहुत बड़ी वॉल, बहुत बड़ा बिल्डिंग या बहुत बड़ा क्लिफ होना चाहिए, माउंटेन होना चाहिए या फॉरेस्ट का एज होना चाहिए, तो एको सुनाई दे सकता है. मिनिमम डिस्टेंस बिटवीन द सोर्स ऑफ साउंड एंड रिफ्लेक्टिंग बॉडी शुड बी 17 मीटर. मतलब तुम वो बिल्डिंग या वॉल या माउंटेन क्लिफ से 17 मीटर दूर खड़े रहने चाहिए. The loudness of sound should be sufficient so that it can be heard after reflection. Loudness should be sufficient. तुम ऐसे वॉल के सामने you cannot just whisper slowly. अगर धीरे से ऐसे बोला तो कोई एको नहीं सुनाई देगा, क्योंकि साउंड की इंटेंसिटी भी बहुत मैटर करती है. इफ साउंड इज सफिशिएंटली इंटेंस, then it will go to that wall and get reflected and then will be heard by you. So ये तीन कंडीशन बहुत जरूरी है. टॉल बिल्डिंग या फिर हिल या फिर मिनिमम डिस्टेंस और इंटेंसिटी ऑफ साउंड, तभी एको सुनाई देगा. ह्यूमन ईयर को एको सुनने के लिए दो साउंड के बीच में 1/10 ऑफ अ सेकेंड का गैप कंपलसरी है, क्योंकि तुम्हारे कान में एक तुम्हारा एक नेचुरल फीचर है कान का, दैट इज इट कैन नॉट हेयर टू साउंड्स विच आर सेपरेटेड बाय अ टाइम इंटरवल ऑफ लेस देन 1/10 ऑफ अ सेकेंड. अगर टाइम इंटरवल दो साउंड के बीच में 1/10 ऑफ अ सेकेंड से कम है तो यू विल हियर दोस टू साउंड्स एज अ सिंगल साउंड. जैसे तुमने देखा होगा कि जब दो या तीन लोग या चार लोग या एक ग्रुप में कुछ लोग एक साथ बातें करते हैं तो तुम्हें कुछ समझ में नहीं आता है. क्लासरूम में टीचर का सबसे बड़ा यही कंप्लेन होता है कि ऑल स्टूडेंट शुड नॉट टॉक टुगेदर. अगर दो तीन लोग ने साथ में एक ही क्वेश्चन पूछा तो टीचर कंफ्यूज हो जाती है. क्यों? क्योंकि सारे साउंड्स एक साथ सुनाई देते हैं और सारे साउंड्स के बीच में 1/10 ऑफ अ सेकेंड से कम का गैप होता है. इसके लिए सारे साउंड्स मिक्स हो जाते हैं और एक कंफ्यूजन क्रिएट होता है. सो हमारे ईयर्स दो साउंड के बीच में डिफरेंस कब पता लगाते हैं, कब कैसे पता लगा सकते हैं? व्हेन द गैप और द टाइम इंटरवल बिटवीन टू साउंड्स इज एटलीस्ट 1/10 ऑफ अ सेकेंड. अगर 1/10 ऑफ अ सेकेंड से ज्यादा गैप है दो साउंड के बीच में तो हमें दोनों क्लियरली और डिस्टिंक्टली समझ में आएंगे, सुनाई देंगे. ठीक है, सो द टाइम वी टेक इट एज 1/10 ऑफ अ सेकेंड. अब स्पीड ऑफ साउंड कितनी है? 332 मीटर पर सेकेंड. ऐसा साइंटिस्ट्स ने फाइंड आउट किया है कि तुम्हारे अराउंड जो एवरेज स्पीड ऑफ साउंड है दैट इज 332 मीटर पर सेकेंड. सो इफ आई मल्टीप्लाई द स्पीड
with time, speed into time क्या होता है? Distance. I get the distance as 33.2 मीटर. So that means अगर तुम्हें कोई साउंड का रिपीटेशन या एको क्लियरली सुनना है, तो the sound should be traveling a distance of 33.2 मीटर from yourself. मतलब तुम जब बोलोगे साउंड आगे जाएगा और 33.2 मीटर कवर करके वापस आएगा. मतलब वन साइड डिस्टेंस कितना हो गया? 33.2 डिवाइडेड बाय 2, दैट इज अराउंड 16.6 और अप्रोक्सीमेटली 17 मीटर. दैट मीन्स मिनिमम डिस्टेंस 17 मीटर होना चाहिए तुम्हारे और क्लिफ के बीच में, तुम्हारे और बिल्डिंग के बीच में, तुम्हारे और कोई भी सरफेस के बीच में. तभी तुम्हें वो रिपीटेड साउंड एको के फॉर्म में समझ में आएगा. सो व्हाट यू आर सेइंग सपोज यू आर सेइंग हेलो, okay, and you are hearing one more hello after some time, after 1/10 of a second exactly. That means you are hearing echo. But here if I say something, I don't hear any repetition. There is repetition but it is not distinct. Repetition distinct होने के लिए distance भी बड़ा होना चाहिए और time interval भी ज्यादा होना चाहिए 1/10 of a second से. ठीक है, तो that second sound is echo. Remember, यहाँ पे कुछ डिड यू नो में बताया है. देखो, if you have to address a small gathering inside a room, everyone can hear you at normal voice. However, if you address the same gathering in open air, you have to speak loudly so that everyone can hear you. रूम के अंदर तो क्लियरली सुनाई देता है बिकॉज रूम के अंदर मल्टीपल रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड्स होते हैं. The sound gets reflected from all these surfaces and reach the last person sitting on the end of the classroom. ठीक है? It is because when you speak inside a room, the sound waves spread through the air in all directions. Some sound wave reach our ears directly and some strike the walls of the room and get reflected. कुछ तो डायरेक्टली तुम्हारी तरफ पहुंच रहा है मेरे से जो साउंड निकल रहा है, कुछ रिफ्लेक्ट होके पहुंच रहा है, तो यू आर एबल टू हियर मी वेरी वेरी क्लियरली. These reflected waves also reach the ear at the same time. As more waves reach the ear, therefore everyone hears, even if you speak softly. However, in open air, only direct sound wave reaches the ear, as other sound is not reflected, it just goes in all the direction. So ear receives less energy and hence you have to speak loudly. ठीक है, यहाँ भी रिफ्लेक्शन का यूज है, स्पीकिंग इनसाइड अ रूम. एको समझ में आया? एको को अगर थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है मुझे पिक्टोरियली तो कैसे करूँगा? ये लेवल ग्राउंड है और यहाँ पे सपोज एक बिल्डिंग या फिर क्लिफ है, माउंटेन, और यहाँ पे एक लड़का खड़ा है. ठीक है, इफ ही इज सेइंग समथिंग, यहाँ से साउंड जाएगा लॉन्जिट्यूडनल वेव के फॉर्म में, राइट? मैं इसको ऐसे ही बता रहा हूँ बिकॉज साउंड वेव्स है. ये साउंड यहाँ पे पहुंच गया, यहाँ से क्या होगा? रिफ्लेक्ट होगा. रिफ्लेक्ट होके इट विल गो इन द अदर डायरेक्शन एंड it will be finally heard to the original listener or a speaker. ठीक है, ये दोनों के बीच में मतलब साउंड बोलने के बाद जब साउंड वो हेयर करता है, मिनिमम टाइम इंटरवल कितना होना चाहिए? 1/10 और 0.1 सेकेंड्स मिनिमम. इससे ज्यादा हुआ तो टाइम इंटरवल तो अच्छी बात है, तो तुम्हें और क्लियरली एको सुनाई देगा. इससे कम हुआ तो नहीं सुनाई देगा. अच्छा, ये तो मिनिमम है, टाइम मिनिमम. स्पीड ऑफ साउंड कितनी होती है एयर में? 332 और 340 मीटर पर सेकेंड. अलग अलग बुक में अलग अलग होता है. एंड स्पीड और टाइम को मल्टीप्लाई करके हमें क्या मिलता है? डिस्टेंस. डिस्टेंस इज इक्वल टू स्पीड इनटू टाइम. ठीक है, दैट इज 332 टाइम्स 0.1, दैट इज 33.2 और
you can say 34. मतलब ये क्या है, what is this distance? This is the total distance covered by the sound. तो मतलब वन वे डिस्टेंस कितना हो जाएगा स्पीकर और, यस, अप्रोक्सीमेटली 17 मीटर। और अगर डिस्टेंस इससे ज्यादा हुआ तो अच्छी बात है, क्लियरली सुनाई देगा और एको सुनाई देगा क्लियरली, बिकॉज ये टाइम इंटरवल बढ़ जाएगा, टाइम को और ज्यादा, मतलब साउंड को और ज्यादा टाइम लगेगा, तो अच्छी बात है ना। बट अगर ये डिस्टेंस कम कर देंगे तो एको नहीं सुनाई देगा, बिकॉज टाइम इंटरवल विल बी लेस देन 1/10 ऑफ अ सेकेंड। यू अंडरस्टैंड? सो क्या क्या मैटर करता है एको सुनने के लिए? डिस्टेंस, टाइम इंटरवल एंड इंटेंसिटी ऑफ साउंड। Intensity is you should not speak very slowly. You should shout out loud to hear an echo. Echo समझ में आया अभी? सोनार क्या होता है? सोनार एक ऐसा डिवाइस होता है जो एक शिप में फिट करते हैं, which is used for many purposes. एक तो है to find the depth of the sea. तो सोनार क्या होता है? हाई फ्रीक्वेंसी अल्ट्रासोनिक साउंड वेव्स, हमने पढ़ा था ना। हाई फ्रीक्वेंसी मीन्स मोर देन 20,000 हर्ट्ज, मोर देन 20,000 हर्ट्ज के फ्रीक्वेंसी वाले साउंड वेव्स को वो सोनार शिप से नीचे भेजता है, नीचे मतलब टूवर्ड्स द सी बेड, एंड देन वो रिफ्लेक्ट करके वापस आते हैं शिप के ऊपर। जो रिसीवर होता है वो उसको रिसीव करता है, और वो मशीन हमें एग्जैक्टली बताता है कि साउंड को नीचे जाके वापस आने में कितना टाइम पता है हमें, और जो फ्रीक्वेंसी के साउंड वेव्स हम भेज रहे हैं उसकी हमें स्पीड भी पता है, स्पीड और टाइम से हमें मिलता है डिस्टेंस, तो वी कैन फाइंड एग्जैक्टली व्हाट इज द डेप्थ ऑफ द सी। अगर ये डेप्थ अचानक कम हो गई, इसका मतलब क्या है कि शिप और सी बेड के बीच में कोई ऑब्स्टैकल है। ऑब्स्टैकल कैन बी अ संकन शिप, या फिर सबमरीन, या फिर शोल ऑफ फिश। शोल ऑफ फिश मतलब फिश का एक ग्रुप होता है, ठीक है, वो कभी कभी साथ में स्विम करते हैं, बहुत ज्यादा फिशेस, थाउजेंड्स ऑफ फिशेस होती है। तो जो फिशिंग ट्रॉलर्स होते हैं ना, वो लोग ऐसे ही शोल ऑफ फिश ढूंढते हैं। सो दे पुट देयर नेट एंड ऑल द फिशेस गेट कॉट एट वंस, बट दिस इज डन विद द हेल्प ऑफ सोनार। सोनार हमें बताता है कि नीचे की डेप्थ कैसे कम या ज्यादा हो रही है। समझा? अब मैंने तुम्हें पहले इसके बारे में बताया था, साउंड्स की कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बताया था, तो मैंने एम्पलीट्यूड की बात की थी। यू सी द साउंड वेव हियर, इसमें ऊपर वाला और नीचे वाला दो साउंड वेव है, उसमें से एम्पलीट्यूड किसका ज्यादा है? नीचे वाले का। तो कौन सा ज्यादा लाउड साउंड होगा? नीचे वाला, ऑफ कोर्स। और ये सॉफ्ट साउंड होगा, फीबल। फीबल मतलब सॉफ्ट, लाउडर साउंड, ठीक है। तो एम्पलीट्यूड इज अ कैरेक्टरिस्टिक ऑफ साउंड, ठीक है। लाउडनेस is that characteristic of sound which distinguishes a feeble sound from a loud sound of the same frequency. Frequency same है but loudness अलग है। एक ड्रम है, वो ड्रम को मैं सेंटर में हिट करता हूँ स्लोली, और बाद में मैं हिट करता हूँ विथ अ ग्रेटर फोर्स। जब मैं ग्रेटर फोर्स उसको हिट करूंगा तो लार्ज एनर्जी विल बी प्रोड्यूस्ड। लार्ज एनर्जी इज अ लाउड साउंड और ऑफ अ ग्रेटर इंटेंसिटी और अ ग्रेटर एम्पलीट्यूड, ठीक है। लाउडनेस किस पे डिपेंड करता है? देखो, एरिया ऑफ वाइब्रेटिंग बॉडी। अगर मैं छोटा सा ड्रम बजाता हूँ जैसे डमरू, डमरू इज वेरी स्मॉल, है ना, तो एरिया अगर छोटा है तो वो छोटा आवाज निकालेंगे। लेकिन अगर मैं लार्ज ड्रम बजाता हूँ तो उसमें से लार्ज साउंड, मतलब जितना वाइब्रेटिंग बॉडी का एरिया ज्यादा होगा उतना लाउड साउंड आएगा। डिस्टेंस पे भी डिपेंड करता है लाउडनेस। अगर मैं किसी वाइब्रेटिंग बॉडी के पास कान लेके खड़ा हूं तो आई विल हियर अ लाउड साउंड, अगर मैं दूर खड़ा हूं तो आई विल हियर अ फेंट साउंड। पिच, पिच पे भी डिपेंड करता है। अच्छा, आई एम सॉरी, ये तो लाउडनेस के तो सारे चीज हो गए। पिच क्या होता है? पिच इज द फ्रीक्वेंसी, shrill sound and you can say flat sound. Shrill is very high pitch, flat is very low pitch. तो हमने लास्ट टाइम पिच के बारे में हमने सुना भी था, काफी साउंड सुने थे। shrill sound is high pitch sound, और soft or less shrill sound is low pitch sound.
Pitch is the effect produced in the air due to the sound of some particular frequency. Pitch depends on frequency of vibrating body. Higher pitch, higher frequency, lower pitch, lower frequency. म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है ना जिसमें स्ट्रिंग्स होती है, दे आर जनरली हाई पिच, जनरली, ओके, बट उसमें भी लो पिच होते हैं, जैसे चेलो, चेलो होता है ना, इट्स अ ह्यूज थिंग, दैट इज लो पिच generally, but violin is high pitch. Drums are generally low pitch, tabla drums. So cymbals are high pitch, trumpet high pitch. ठीक है, so you should know high pitch कौन सा है, low pitch कौन सा है. Wind blowing with very high speed produces whistling sound of very high pitch because it vibrates with very high frequency. जब तुम्हारे, जब पूरा विंडी होता है क्लाइमेट मॉनसून में जनरली, तो तुम्हारे विंडो और वॉल के बीच में अगर छोटा सा गैप है तो साउंड एंटर्स विद अ ग्रेटर स्पीड एंड इट प्रोड्यूसेस अ वेरी हाई फ्रीक्वेंसी साउंड. जेट प्लेन का साउंड इट्स ऑफ वेरी हाई पिच बिकॉज ऑफ हाई फ्रीक्वेंसी एंड हाई स्पीड. मैं तुम्हें एक चीज बताऊंगा, तुमने नोटिस किया होगा इसको. व्हेन यू फिल pitcher, or you can say a bucket under the tap, तो तुम बिना देख के बता सकते हो कि बकेट भर गया या नहीं भर गया, बता सकते हो उसके साउंड से. जब वो बकेट भरता है ना, उसका साउंड चेंज होता है. सो एज द vibrating air columns length decreases, the sound becomes greater and greater pitch. मतलब छोटी एयर कॉलम अगर रहेगी, यहाँ पे डी की एयर कॉलम सबसे छोटी है. एयर कॉलम मतलब ये एम्प्टी स्पेस की हाइट, ये जो एम्प्टी स्पेस है ना, उसकी हाइट को एयर कॉलम बोलते हैं. वो अगर छोटा हो जाएगा तो हाई पिच साउंड आएगा, अगर वो खाली होगा ज्यादा तो लो पिच साउंड होगा. सो फ्रॉम द पिच यू कैन से दैट कितना लेवल भरा है. पिच ऑल्सो डिपेंड्स ऑन द थिकनेस ऑफ वाइब्रेटिंग स्ट्रिंग. इसके लिए तुम के गिटार को थोड़ा सा एग्जामिन करो. गिटार में 6 स्ट्रिंग्स होती है, सबसे छोटी स्ट्रिंग होती है थिन, और सबसे थिकर स्ट्रिंग होती है ऊपर, सबसे ऊपर, सबसे नीचे, थिन और थिक. इफ यू pluck both the strings, they are of different thickness, they will both produce different sounds, same note but different sounds. Thinner will be higher pitch, thicker will be lower pitch. You can examine that. लाउडनेस और पिच के बीच का डिफरेंसेस बताया है. लाउडनेस किस पे डिपेंड करता है? इट डिपेंड्स अपॉन द एक्सटेंट ऑफ एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेटिंग बॉडी. जितना ज्यादा वाइब्रेट करेगा, मतलब जितना ज्यादा एम्पलीट्यूड होगा, उतना ज्यादा लाउडनेस होगा. पिच इज द नंबर ऑफ वाइब्रेशंस. जितने ज्यादा नंबर ऑफ वाइब्रेशन, उतनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी और उतनी ज्यादा पिच. So loudness is determined by the amount of energy received by the ear in unit time. जितनी ज्यादा एनर्जी ईयर रिसीव करेगा, उतना ज्यादा लाउडनेस. पिच डज नॉट डिपेंड ऑन द अमाउंट ऑफ एनर्जी, इट डिपेंड्स ऑन द नंबर ऑफ वाइब्रेशंस रिसीव्ड बाय द ईयर. Loudness does not change with change in frequency, and pitch changes with change in frequency. And the last characteristic is quality of sound or timbre. The property due to which two notes of same pitch and loudness produced by two different vibrating bodies can be distinguished is called quality of sound. Two notes of same pitch and loudness produced by two different vibrating bodies. Let me ask you, you talk on phone with someone, okay, and that someone you know before, तुम्हारा family member है कोई, suppose your dad, some other person of the same age
male, same gender, same age, same loudness, same frequency, talks with you and tells that he is your father, you will not accept that because exactly know how your father sounds like. यहाँ पे लाउडनेस भी सेम है, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी भी सेम है, यहाँ पे मेल है, एज भी सेम है, सब कुछ सेम है, बट स्टिल यू कैन गेस हु इज हु, just not even by looking at the face, just by talking on the phone. How can that happen? Because every sound has a different timbre or quality. If the quality is different, if the timbre is different, the sound will be completely different. And this quality depends on the waveform. Suppose somebody is playing some instrument, you are not looking at it. You can still say that this is tabla, or this is violin, or this is guitar, or this is piano. Not by looking at it. Your favorite singer is singing a song. You hear it without looking at the, maybe you hear it on a radio, or you just hear the audio. You can tell that who is singing. How is that possible? Because every sound has got a specific quality. तो ये क्वालिटी डिफर करता है साउंड टू साउंड. भले उनकी लाउडनेस फ्रीक्वेंसी सब कुछ सेम है, लेकिन क्वालिटी अलग अलग होगी तो साउंड अलग दिखेंगे, अलग सुनाई देंगे. Even in human beings, vocal cords are of the same length and same thickness, yet the speech of two persons do not resemble. It is because the sound produced is modified depending upon the shape of mouth cavity, shape of teeth, the way tongue is moved, the shape of lips, etc. The quality of sound of every person is peculiar to him only. Okay, then there is monotone. इसको थोड़ा अंडरलाइन कर लेना क्योंकि ये इट्स लिटिल न्यू आइडिया. मोनोटोन. When someone speaks in a monotone, his voice is flat and boring and everything sounds the same. When we speak, when we are having a conversation, our speech has continuous modulations, so it's not of the same. Monotone में कैसे बात करता है? Like a robot. रोबोट के साउंड में मोनोटोन होता है. दे डोंट हैव स्पीच मॉड्यूलेशन, इसलिए रोबोट का जो साउंड होता है ना, आर्टिफिशियल लगता है. ह्यूमन साउंड में देर आर स्पीच मॉड्यूलेशंस. सो सपोज आई वांट टू एम्फेसाइज ऑन समथिंग, तो मैं वहां पे पिच हाई कर दूंगा या लाउड कर दूंगा. रोबोट ऐसा नहीं करता है, कंटिन्यूस एक ही मोनोटोन में बोलता जाता है. ठीक है. सो अ कंटिन्यूस साउंड, especially someone's voice that does not rise and fall in pitch, is monotone. Your voice is bigger and more important part of your presentation than you may think. So जब भी तुम बात करते हो, you need to emphasize, you need to change your voice modalities, or your tones should change according to what you are trying to say. Only then you can send the message. तेरे को ज्यादा इंटरेस्ट है इसमें लगता है, तो इधर ही देख रहा है तू कब से. देखा, टोन चेंज हुआ मेरा, मैं डांटने वाले टोन में चला गया. होना चाहिए ना, नहीं तो कैसे समझ में आए. अगर मैं सबसे ऐसे ही बात करूं, फ्रॉम द साउंड ऑफ योर वॉइस तुझे इधर ही लगता है, देखना है, द लिसनर विल मेक जजमेंट अबाउट तुम दोनों पीछे क्या कर रहे हो. व्हाट इज हैपनिंग? आई एम नॉट चेंजिंग माई टोन्स. दैट मीन्स कि मैं मोनोटोन में बात कर रहा हूँ. मोनोटोन फ्लैट होता है, उसका कोई मीनिंग नहीं होता है, उसमें you cannot present what you want to say nicely, so you should always play with the tones. Okay, ये तो है, ये तो सिंपल बात है. बट मोनोटोन एक्चुअली क्या होता है? A sound of single frequency is called monotone. ये किस में प्रोड्यूस होता है पता है? ट्यूनिंग फोर्क ओनली, सिर्फ ट्यूनिंग फोर्क. तो ट्यूनिंग फोर्क क्या प्रोड्यूस करते हैं? अलग अलग फ्रीक्वेंसी के मोनोटोन. ट्यूनिंग फोर्क मैंने बताया था लास्ट टाइम, यू शेप फ्रेम होता है, उसके नीचे हैंडल होता है,
उस पर एक लिखा होता है मार्किंग 256 हर्ट्ज, 512 हर्ट्ज। उसको तुम हिट करोगे किसी हार्ड सरफेस पे तो इट विल प्रोड्यूस अ साउंड, दैट इज अ मोनोटोन साउंड ऑफ अ सिंगल फ्रीक्वेंसी। इट्स नॉट म्यूजिक, इट इज जस्ट साउंड। म्यूजिक और साउंड में बहुत फर्क है। मोनोटोन का जो शेप होता है ना, शेप इज द शेप ऑफ वेव, इट इज अ नॉर्मल वेव लाइक दिस, ठीक है। बट जो म्यूजिक होता है उसका वेव अलग होता है। You see, there are so many waves inside a wave. So this is music, this is monotone, flat. An expressive voice pauses, quickens, changes pace, lowers, and raises both volume and pitch. It carries emotion ranging from certainty to doubt to surprise to assurance and from delight to disgust. ये सारे इमोशंस साउंड के थ्रू हम लोग एक्सप्रेस कर सकते हैं। अगर फ्लैट हुआ साउंड तो ये सारे इमोशन नहीं रहेंगे उसमें, उसमें मैसेज पास नहीं होगा। बहुत सारे टीचर के होंगे ऐसे तुम्हारी स्कूल में, दे कैन नॉट एक्सप्रेस देमसेल्व्स। तो ऐसा लगता है वो क्वेश्चन पूछ रही है या आंसर दे रही है या डांट रही है, सब कुछ एक ही लगता है। या ह्यूमर कर रही, ह्यूमर तो होता ही नहीं है। So they don't do this thing with their sound, they cannot express their voice. Okay, anyways, the next is unit of loudness. So loudness, ये बहुत एक we've seen that it depends on amplitude. ये loudness of sound is very important. It is measured in decibels, dB, small d, capital B, decibels. It signifies the sound pressure level. जितना ज़्यादा डेसिबल उतना ज़्यादा साउंड प्रेशर लेवल। द मिनिमम लाउडनेस ऑफ साउंड ऑडिबल एट फ्रीक्वेंसी 1 किलोहर्ट्ज is it's 1k at frequency 1k, it's okay. The minimum loudness of audible loudness of sound audible at frequency 1 kilohertz है शायद, is considered to be of 0 decibel। मतलब 1 किलोहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी का साउंड हमें 0 डेसिबल पे मिनिमम ऑडिबिलिटी के साथ सुनाई देता है और उसको हम रेफरेंस लेते हैं, ठीक है। तो कुछ यहाँ पे रेफरेंसेस दिए हैं हमें। whispering, when you whisper somebody, talk very softly, the loudness level is 10 decibels to 25 decibel, just audible. Radio or TV has this much decibels. Then conversation, light vehicles, mixture grinder, busy crossing road, motorcycle, heavy vehicle, lightning, jet aeroplane. These are the decibels which you hear in day-to-day life. But this is very painful. Then lightning is uncomfortable and loud. Motorcycle is noisy, very loud and uncomfortable. Mixture grinder, very loud but tolerable. Light vehicles are loud. Conversation is moderately loud. Radio TV quite audible, comfortable. I don't think so. Radio or TV at low volume it might be. Whispering is just audible. So this is something about unit of loudness. Anything else is there in this chapter? Great. So we are done. Start with the exercise now. Here. पूरा exercise कर लिया? Before I teach you, तुमने पूरा कर लिया? पहले से किया हुआ है थीम एक्सरसाइज असाइनमेंट? हाँ ये कर लो, थीम असाइनमेंट कर लो।